हेलो गाइस। आज मैं दिखा रहा हूँ आपको कैसे Zebronics वीडियो डोर फ़ोन आप अपने घर में इंस्टॉल कर सकते हैं। तो ये है उनके सामान जो मेरे को उसमें मिला है। तो ये है एग्जैक्टली जो बाहर की तरफ लगेगा, ये वीडियो कैमरा डोरबेल है। तो ये बैक साइड में दिखा रहा हूँ, इसमें कैसे वायर लगा सकते हैं आप। तो एग्जैक्टली आपको करना क्या है, तो आपको ये वायर सब उस पैकेट में मिल जाएगा। तो ये जो आपको कलरफुल वायर दिख रहे हैं, ये आपको कैमरा बेल में लगाना है, और ये जो है ये अंदर की मॉनिटर में फिट करनी है। तो एग्जैक्टली आपको करना क्या है ये मैं दिखाता हूँ अभी। ये वाली वायर इसमें जाएगी। तो एग्जैक्टली अभी मैं दिखा रहा हूँ कि आपको करना क्या है इसमें। तो आप इसको पहले पेन या स्क्रू ड्राइवर जो आपको सही लगे, तो अब आप इसको ऊपर वाले को प्रेस करें, नीचे एक गोल सा होगा, उसके अंदर आराम से इसको फिट कर दें। ये आराम से फिट हो जाएगा। ये देखिए, ये जैसे ब्लैक वाली मैं डालूँगा अभी, ये देखिए काफ़ी आसान है, आप आराम से घर में लगा सकते हैं। मैं येलो वाली डाल रहा हूँ अभी, ये देखिए ये ब्लैक वाली निकल गई। तो ये फिर मैं से अभी डालता हूँ, ये फिट हो गई आराम से। ये आप आराम से घर में फिट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है इसमें। ये देखिए। सो मैं आपको दिखा रहा हूँ कैसे ये अडेप्टर जो है, ये अडेप्टर भी इस अंदर वाले मॉनिटर के अंदर आप लगा लीजिए। ये एग्जैक्टली पहले से मैं लगा के रखा हूँ, ये देखिए अंदर। तो ये लग चुका है। तो ये जो बाहर के वीडियो डोरबेल कैमरा से कनेक्टेड है, ये अब अंदर के मॉनिटर से भी कनेक्ट हो जाएगा। तो ये देखिए, ये इधर कनेक्ट हो गया। अब ये वीडियो जो अडेप्टर है, आप इसको लगा लीजिए स्विच में, इसको आराम से लगा के फिर आप ऑन कर ले। ये देखिए, ये जैसे अब स्विच ऑन हो चुका है, लाइट ब्लिंक कर रहा है, और ये भी ऑन हो चुका है। तो एग्जैक्टली अब मैं दिखाता हूँ कैसे ये होगा। तो ये प्रेस किए बेल बटन, तो ये देखिए जैसे आप बाहर